नाजरीन, हमारी वीडियोस को शुरू से आखिर तक मुकम्मल देखें ताकि आपकी कीमती आरा से रहनुमाई हासिल हो सके। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुलमजीद और आप मेरा चैनल देख रहे हैं अब्दुलमजीद के नाम से। तो बग़ैर किसी टाइम ज़ाय किए, क्योंकि टाइम बहुत करीब है, सूरज भरने वाला है, उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि परिंदे किस तरह चहचहा रहे हैं और सुबह की देहात में लोगों की रूटीन क्या होती है। तो आइए चलकर देखते हैं। थैंक यू। देखिए, ये सुबह सुबह का टाइम है, अभी इन्होंने नाश्ता नहीं किया और सबसे पहले जानवरों के चारे की ये कर रहे हैं और उसके बाद ये नाश्ता करेंगे। तो ये पहला बंदा मुझे मिला है। इसके बाद आगे चलकर देखते हैं कि देहात के मनाज़र में हम आपको क्या दिखा सकते हैं। ये आप मेरे अकब में जो है वो हल्की हल्की सी जो है सुर्खी महल आप आसमान देख रहे होंगे और उसकी लाली जो है, अब ये सूरज जो है थोड़ी देर बाद तुलू होने वाला है। और उससे पहले मैं ये चाहता हूँ कि ये परिंदों की चहचहाहट और ये सारा मौसम जो है वो मैं आपको दिखा सकूँ। गांव में अब मैंने जैसे पहले बताया है कि वो पहले वाली बात तो नहीं रही, लेकिन फिर भी जो है अभी कुछ घर ऐसे हैं जहां हमारी रिवायात, हमारी सकाफत जो है वो आपको मिलती है। तो मैं आपको आगे लिए चलता हूँ और दिखाता हूँ कि देहात में सुबह नाश्ते का जो है वो इंतज़ाम वो कैसे होता है। ख़ास तौर पर क्या होता है कि घर में देसी मुर्गियाँ रखी होती हैं, उनके जो है वो अंडे लेकर उनका सुबह उनसे उसका आमलेट बनाते हैं। उसके बाद लस्सी, आज भी हमारे देहात के अंदर जो है वो लस्सी, नमक वाली लस्सी, उसका इस्तेमाल होता है। लेकिन एक चीज़ अंग्रेज़ की दी हुई निशानी वो भी हमारे देहात में आम हो गई है और वो है चाय, जिसके बगैर अब देहात वालों को भी गुजारा नहीं होता। आइए एक घर में चलते हैं और देखते हैं कि यहाँ नाश्ता किस अंदाज का हो रहा है।
दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे सब्सक्राइब, लाइक, शेयर के अलावा कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर करें ताकि आप तक हमारी वीडियोस बेहतर और बर वक्त मुयस्सर हो सकें। अब अपने होस्ट अब्दुल मजीद बाटी को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।